ये देखिए दोस्तों, काफ़ी मिला है अभी फिर से एक बार। ये हेलो दोस्तों, आपको फिर से एक बार स्वागत है मेरा यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज मैं यहाँ मेरा फेदीपील पे मैं आया हूँ मेरा सब्जी बागान पे सब्जी तोड़ने के लिए। तो चलिए दोस्तों, दिखाता हूँ आपको मेरा यहाँ का मेरा बागान का ऑर्गेनिक वेजिटेबल। दोस्तों, ये रहा मेरा बागान सब्जी का। दोस्तों, ये रहा ओंगन पत्ता, हनु पापा सुसुन भी बोलते हैं इसको। तो चलिए पहले तीता बैगन तोड़ते हैं। ये रहा तीता बैगन। ये वाला तो पक गया। और दोस्तों, ये रहा बीन, हम लोग भाषा में इसको बोलते हैं पेरोन। ये रहा पेरोन। और ये रहा दोस्तों मकई। मकई जो इस बार इतना अच्छा ना है मेरा यहाँ बागान पे। और दोस्तों, अभी तोड़ते हैं ये, इसको बोलते हैं हम लोग अपना भाषा में मारचांग। मारचांग बोलते हैं हम लोग अपना भाषा में। आपका भाषा में क्या बोलता होगा पता नहीं, हम लोग बोलते हैं इसको मारचांग। ये बॉयल या फ्राई दोनों में बहुत टेस्ट होता है ये सब्जी। तो दोस्तों, मैंने तोड़ लिया बहुत सारा सब्जियाँ। अभी मैं चलूँगा नीचे सिकुड़ रिवर पे नहाने के लिए। बहुत गर्मी है और आपको मैं एक यूनिक स्टाइल में फिशिंग करके दिखाऊंगा सिकुड़ रिवर पे। तो चलिए आपको मैं दिखाता हूँ, अभी एक यूनिक स्टाइल से फिशिंग करके दिखाऊंगा। दोस्तों, मैं यहाँ लाया हूँ आटा और हल्दी। इनको पहले मिक्स करेंगे, उसके बाद इनका पेस्ट बना के इनको यहाँ एक पत्थर पे बर्तन में डाल के ये बर्तन को जो है हम पानी के अंदर डाल देंगे। चलिए देखते हैं मछली मिलता है या नहीं। दोस्तों, अभी ये जो आटा और जो हल्दी का मैंने पेस्ट बनाया है, इसको जो है हम इस पत्थर पे इस तरह से लगा देंगे। ऐसे अच्छी तरह से यहाँ लगा देंगे। इसके बाद इसको यहाँ डाल देंगे बर्तन के अंदर। और इसको अच्छी तरह
कपड़ा से बांध देंगे बर्तन को इस तरह से। और यहाँ तो लगा देंगे। अभी हो गया रेडी। चलिए जल्दी डाल दी, पानी के अंदर डाल के देखिए इसको। अभी करना है, थोड़ा देर इंतजार बस। चलिए दोस्तों, अभी चेक करके देखते हैं मछली बर्तन के अंदर फंसा है या नहीं। ये देखिए दोस्तों, छोटा छोटा मच्छी काफ़ी सारा आया है अंदर। आप देख पा रहे होंगे कैमरा पे। दोस्तों इस बार देखिए थोड़ा काफ़ी मिला है, इस बार काफ़ी घुसा है मछली। दोस्तों हमारा जो ये टूटिंग सिकुड़ रिवर पे आपको यही मच्छी मिलेगा, ये जिसको हम लोग बोलते हैं अपना भाषा में ngoppu। या इस नदी में दूसरा कोई मच्छी नहीं है, बस यही आपको मिलेगा, ये चपटा वाला, इसको हम लोग अपना भाषा में बोलते हैं ngoppu। ये मच्छी जो है ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, इतना ही होता है, इससे साइज़ ज़्यादा बड़ा नहीं होता है इसका, ऐसे छोटा छोटा होता है मच्छी। दोस्तों मेरा जो बर्तन था वो अभी मैंने दूसरा जगह लगा दिया है। चलिए दिखाता हूँ आपको मैं कहाँ लगाया हूँ बर्तन। ये रहा मेरा बर्तन। आ रहे हैं मछली। ये देखिए दोस्तों, काफ़ी मिला है अभी फिर से एक बार। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर एंड कर देते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।